एक दिन बनाना और इडली ट्रेन में सफर कर रहे थे। अचानक ट्रेन ने गलत रास्ता पकड़ लिया और ड्राइवर भी गायब था। इडली बोली, अब क्या करें? बनाना बोला, हमें खुद ही कंट्रोल लेना होगा। दोनों इंजन की तरफ दौड़े, पर अंदर सब बटन अपने आप दब रहे थे। तभी एक स्क्रीन चमकी, ये ट्रेन ऑटो मोड में है। इडली बोली, मतलब कोई इसे कंट्रोल कर रहा है? बनाना ने ध्यान से देखा, एक छोटा सा खराब सेंसर बार बार गलत सिग्नल दे रहा था। वो बोला, बस इसे ठीक करना होगा। इडली ने हिम्मत करके सेंसर को सीधा किया। अचानक ट्रेन सही ट्रैक पर आ गई। ड्राइवर भी वापस आ गया। इडली हंसकर बोली, डर नहीं, दिमाग से काम लिया।